मोदी साहब, आपसे इतनी उम्मीद नहीं थी कि इतना अच्छा करोगे विकास। हम ड्राइवरों को इतना अच्छा तोहफा करोगे। नाम एक्सीडेंट करेगा ड्राइवर 7 लाख जुर्माना, सजा मिलेगी 10 साल। अगर ड्राइवर सजा काटने जाएगा, ये ट्रक कौन चलाएगा, उसका परिवार कौन पालेगा? जवाब दो हमें गडकरी साहब। महंगाई इतनी है कि बचता कुछ नहीं। एक और कर देना उपकार। अगर कानून लागू करना है